अस्सलामुअलैकुम सामीन। आज की सबसे अहम खबर ये है कि पाकिस्तान में बारिशें हुई हैं। कराची में थोड़ी सी बारिश हुई है और उसके बाद पूरे के पूरे सिटी का जो सिस्टम है वो दरम बरम हो गया। और सिटी के अंदर गाड़ियाँ बह रही हैं। क्या बह रही हैं? गाड़ी। विच इज़ जस्ट टू टू मच टेरिबल। बहुत बुरे हालात हैं। आप ये देखें कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में जैसे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हमारे लिए काबिल इज़्ज़त है, लेकिन उन्होंने रिसेंट जो काम किया है कि उन्होंने पोटी साफ़ करने के लिए फ़ौज को बुलवा लिया। अब फ़ौज बेचारी क्या क्या काम करे। वो मुल्क संभाले, आर्सेनल को देखे, जो न्यूक्लियर आर्सेनल है उनको देखे, मुल्क के अंदर टेररिज्म को कंट्रोल करे, बॉर्डर्स को सील करे, कोरोना सिचुएशन को देखे, और इस तरह के बहुत सी चीज़ें हैं। वो सारे के सारे काम फ़ौज ही कर रही है। ज़लज़ला आ जाता है तो फ़ौज को जाना है, किसी जगह पे कोई तबाहकारी हो जाती है फ़ौज को जाना है, और अगर जहाज़ गिर जाता है फ़ौज को जाना है। फ़ौज किधर किधर जाए? और अगर सारे काम ये फ़ौज ही करने हैं तो बाकी के बाकी इदारे क्या कर रहे हैं? सिंध गवर्नमेंट क्या कर रही है? ये वो सारे बेसिक क्वेश्चन हैं जो कि पूछे जाने चाहिए। आज मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लोग मीडिया की बदौलत और बहुत सी चीज़ों की वजह से उनमें इतनी एक समझ बूझ आ गई है कि वो उन तमाम तर इश्यूज़ को समझ सकते हैं, वो उनको बेहतर तरीके से डील कर सकते हैं। अब कब तक हर एक काम हम फ़ौज को सौंपते रहेंगे? मुझे लगता है कि इस ये वक़्त आ गया है कि हमें इस चीज़ को सीरियसली लेना चाहिए कि हमें इन चीज़ों को देखना पड़ेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर का वो सारा का सारा पैसा किधर जा रहा है? मैं यहाँ पर सिडनी में मौजूद हूँ। यहाँ पर भी बारिश होती है और बहुत ज़्यादा होती है। पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा बारिश होती है। ऑस्ट्रेलिया के मुख्तलिफ़ सिटीज़ जिस तरह मेलबर्न हो गया, सिडनी हो गया, और ये सारे के सारे सिटीज़ जो हैं ये समंदर के बिल्कुल ऊपर मौजूद हैं। इन जगहों के ऊपर भी पानी का मसला आना चाहिए लेकिन नहीं आता। यहाँ पर जैसे ही बारिश होती जाती है, 2-2 दिन, 3-3 दिन, 4-4 दिन मुसलसल बारिश होती रहती है, हर वक़्त होती रहती है। और वो सारे का सारा पानी जो होता है वो समंदर में चला जाता है। यहाँ पर बिल्कुल कोई गाड़ी नहीं बहती, कुछ नहीं होता, कुछ ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर तमाम तर चीज़ें बेहतर रहती हैं। इसके बरक्स आप पाकिस्तान में देखें तो वहाँ पर जो थोड़ा सा ज़रा सी भी बारिश हो जाए, कुछ एक सेंटीमीटर या मिलीमीटर, सेंटीमीटर से कुछ एक मिलीमीटर बारिश हो जाए तो पूरे का पूरा जो है शहर वो बंद हो जाता है। अभी आप ये देखें कि सिटी के अंदर, मेन सीबीडी के अंदर, कराची के अंदर, उनको जो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है या उसका सेंट्रल पार्ट है, वहाँ पर लोगों की गाड़ियाँ बह रही हैं। तो अभी ये देखना होगा कि गाड़ी लेना ज़रूरी है कि कश्ती लेना ज़रूरी है। कश्ती लेना आई थिंक ज़्यादा ज़रूरी है। आपके वो समंदर में भी काम आ जाएगी और सिटी में भी काम आ जाएगी। इस चीज़ को कोई नहीं देख रहा कि हो क्या रहा है। और भुट्टो साहब वो ज़िंदा हैं, वो उनको 100 दफ़ा भी फांसी लगा देंगी तो वो कमबख्त मरेंगे नहीं, वो हमेशा ज़िंदा ही रहेंगे। और पाकिस्तान का निज़ाम इसी तरह से दरहम बरहम होता रहेगा। मौलाना फजलुर रहमान चलता रहेगा, पीटीआई चलती रहेगी, ये सारी की इस तरह नून लीग चलती रहेगी, यही सारे लोग चलते रहेंगे। और पीपल पार्टी जो है वो इसी तरह से अपना काम जारी रखेगी, और एमक्यूएम इसी तरह से मुल्क को तबाह हाल करती रहेगी। ये सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा। और ये कब तक चलता रहेगा, ये वो सवाल है जो हमने इन सब से नहीं पूछना, वो हमने अपने आप से पूछना है। क्योंकि एज एन इंडिविजुअल ही हम चेंज ला सकते हैं। ये लोग आपके लिए कभी भी चेंज नहीं लाएंगे, बिकॉज दे आर नॉट सीरियस, दे आर जस्ट मेकिंग देयर ओन मनी एंड दे आर लिविंग हैप्पीली। वो यहाँ पर आते हैं, बाहर हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड, इस तरह की यूनिवर्सिटी से वो पढ़ते हैं, यूके में वो रहते हैं, उनके वहाँ पे महलात हैं, यहाँ पर वो आते हैं 4 दिन, उल्लू के पट्टियों के ऊपर गवर्नमेंट करता है, और वो उल्लू के पट्टे आप और मैं, हम आम पाकिस्तानी हैं, हमारे ऊपर वो गवर्नमेंट करते हैं, हमें वो गाइडलाइंस देते हैं, ठीक है। और फिर वहाँ से जो पैसा बनता है वो सारे का सारा इकट्ठा करते हैं, समेटते हैं। और बिलावल और जो हमज़ा और इस तरह के बड़े बड़े लोग जो अब बड़े बन गए हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि डेमोक्रेसी है जो, ये टायरनी ऑफ मेजॉरिटी और माइनॉरिटी। तो हमने मेजॉरिटी उन लोगों की है जिनको इस चीज़ की सेंस नहीं कि हमने किसको वोट देना है, किसको वोट नहीं देना। और आज हालात ये देख लें कि कराची के अंदर लोग अगर अपने बेड से नीचे होते हैं, उतरते हैं, तो वो ज़मीन के ऊपर नहीं उतरते, पानी में उतरते हैं। अब तो लोगों ने वॉशरूम भी जाना बंद कर दिया, क्योंकि उसी वॉशरूम को दोबारा वो उबल के गटरों से बाहर अगर उसी के अंदर उन्हें चलना पड़ेगा। लोग खाना नहीं खा सकते, खाना बना नहीं सकते, बच्चे की शादी नहीं कर सकते, बच्चे को मेडिकल नहीं लेके जा सकते, मेडिकल की सिचुएशन लगती है, बूढ़े लोग हैं घरों के अंदर बंद हैं, और खाना पकाया नहीं जा सकता।
और आप देखें कि ये तो सिचुएशन है। अब इन हालात में लोग कैसे जिएँगे, कैसे रहेंगे, क्या करेंगे? और कराची में वैसे भी पॉपुलेशन एक्सप्लोजन बहुत ज़्यादा है। मैं कराची के अंदर कुछ 1 साल पहले गया तो मैंने वहाँ पर जाकर बहुत गंदगी देखी। इफ़ आई कंपेयर कराची विद लाहौर, तो लाहौर उससे बहुत ज़्यादा साफ़ है। लाहौर उससे बहुत ज़्यादा बेहतर, बट माय पर्पज़ यहाँ पर ये नहीं है कि को सिटी का कंपैरिज़न कीजिए। वी आर ऑल पाकिस्तानी, हम तमाम पाकिस्तानी और एक ही पाकिस्तान में रह रहे हैं, और मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम तर एरियाज़ को बेहतर किया जाए। अगर आप मैं जब हैदराबाद से कराची की तरफ जा रहा था तो मैंने देखा था कि 2 से ढाई घंटे जो है ट्रेन कराची के अंदर ही चलता रहा। तो इतना बड़ा शहर है, लाहौर से 3 गुना बड़ा शहर है, इंतज़ामी मसले बहुत ज़्यादा हैं और उनको कंट्रोल करने के लिए कोई है नहीं है। और अगर जो भी पैसे दिए जाते हैं वो तो मतलब घोस्ट एम्प्लॉइज़ के खाते में, इन हुक्मरानों की जेब में चले जाते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्कुल डेवलप नहीं किया जा रहा, और ओवरऑल सिनेरियो ये है कि जितने भी नाले हैं वो गंदे हैं। आए रोज़ कहा जाता है हम भी कराची को साफ़ करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। सिंध गवर्नमेंट का और एमक्यूएम का आपस में फटा चलता रहता है। जी, ये नाज़म है तो नाज़म सारे काम करेगा, और सिंध गवर्नमेंट उसको फंड्स नहीं देगी, और अगर सिंध गवर्नमेंट फंड्स देगी तो नाज़म वो सारे के सारे पैसे खा जाएगा, और यही सब कुछ चलता रहा, चलता आएगा। हालात चेंज तब तक नहीं होंगे जब हम एज़ एन इंडिविजुअल चेंज नहीं होंगे। अभी आपके सामने मैं ये सिनेरियो बता रहा हूँ कि लोग जो कि जिनके घर हैं वो तो अपनी छत पे बैठ गया, कोई इधर चला गया, कोई उधर चला गया, उनका तो गुज़ारा हो जाएगा। वो लोग जो बहुत ही गरीब हैं और जो टेंट्स के अंदर रह रहे हैं, वो किधर जाएँगे? उसके बारे में तो कोई सोचता नहीं, कोई सवाल नहीं करता, उसके बारे में कोई करेगा भी नहीं। हालात किधर मूव कर रहे हैं? हम लोग एज़ अ नेशन किधर जा रहे हैं? हमारे मेरे जैसे लोग जो हैं वो थोड़ा बहुत मेहनत करके, स्ट्रगल करके वो तो बाहर आ गए मुल्क से, सारा का सारा मुल्क तो बाहर नहीं आ सकता। तो लोगों को अपने बारे में सीरियसली सोचना पड़ेगा। हमें अगर हमारा मुल्क ही अपना इतना साफ सुथरा, इतना बेहतर हो, तो हम लोग क्यों आएंगे दूसरे मुल्क में? यहाँ पर पढ़ने आएंगे, स्टडीज़ करने आएंगे, सारा कुछ करने क्यों आएंगे? हमें सीरियसली सोचना पड़ेगा अपनी कंट्री के बारे में, और जब तक हम इसके बारे में सीरियस नहीं होंगे तो चीज़ें नहीं बदलेंगी। सो प्लीज़ फोकस करें और इन लोगों से काम करवाएं, और आप लोग, आप ही आवाज़ हैं, आप मीडिया की आवाज़ बने और इन चीज़ों को चेंज करें। आपसे आज के लिए इतना ही बात होगी, तो इंशाल्लाह दोबारा बात होगी। प्लीज़ अपने इर्द गिर्द रहें, सफाई को ख्याल रखें, गंदगी मत फैलाएं। एज एन इंडिविजुअल अगर आप गंदगी नहीं फैलाएंगे तो गंदगी नहीं होगी, और आपसे मुतल्लिका जो इदारे हैं उनको फोर्स करें कि वो अपना काम बखूबी अंजाम दें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। फिर बात होगी। मेरा नाम यासिर लतीफ़ है। काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल। बाय।